क्या तुम्हें पता है कि जब कोई हमें याद करता है तो हमें हिचकी कैसे आती है? क्या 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 क्या? हाँ भाई, क्योंकि घर पर तो हमें यही बताया जाता है कि किसी के याद करने पर हमें हिचकी आती है। तो सबसे पहली बात ये सुन लो कि हिचकी का किसी के याद करने से दूर दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है। तो फिर हिचकी कैसे और क्यों आती है? दरअसल हमारे लंग्स के नीचे एक मसल होता है जिसे डायफ्राम बोलते हैं। ये मसल सांस लेने में हमारी मदद करता है, क्योंकि जब ये डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है तो हमारे लंग्स में हवा भर जाती है, और जब ये रिलैक्स होता है तो हवा बाहर निकल जाती है। बट कभी कभी अचानक से डायफ्राम कुछ ज्यादा ही कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, जिससे लंग्स में ज्यादा हवा भरने लगती है। तो उस टाइम हमारा वोकल कॉर्ड अचानक से बंद हो जाता है और तभी ये आवाज आती है। लेकिन जब डायफ्राम नॉर्मल तरीके से काम करने लगता है तो हिचकी भी बंद हो जाती है।